हेलो फ्रेंड्स। तो ये मेरा दूसरा व्लॉग है और ये मेरा दूसरा साइड है वरांडा का। उतना क्लीन नहीं है, लेकिन दूसरे साइड में एक सीन है। यहाँ पर कबूतर जी बैठी हैं, तो भी मैं इसको डिस्टर्ब तो नहीं करना चाहूँगा, लेकिन क्या पता ये उड़ जाए। लेकिन इसके नीचे 2 अंडे हैं। सो इनके रिसेंटली या पता नहीं दूसरे किसी कपल के 2 बच्चे थे और वो शायद से अब उड़ चुके हैं। मुझे कहीं दिख तो नहीं रहे हैं, तो दैट मीन्स दे आर फ्लाइंग हाई। सो इसके अब बच्चे होंगे। मैं जब ये अपने क्या कहते हैं इसको, मेरे को वर्ड्स ही नहीं आते। तो कोई नहीं, जब ये अपने घोंसले से उठेगी तो मैं आपको उसके अंडे ज़रूर दिखाऊंगा। सो शी इज़ लुकिंग क्यूट, थोड़ी सी डर रही है। सो मैं अब ये व्लॉग यहीं एंड करूँगा। सो सी यू सून फ्रेंड्स, और इसके अंडे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा।